मुकाबला न्यूज 24 फोर डिजिटल माध्यमातील एक विश्वसनीय नाव मुकाबला न्यूज 24 फोर च्या बातम्या आणि जाहिराती पाहण्यासाठी सबस्क्राईब लाईक आणि बेल आयकॉन वर क्लिक करा बदलापूर तसेच कोलकाता लैंगिक अत्याचार प्रकरणातील आरोपींना फाशी द्या जमात इस्लामी महिला विंगने पाठवले राज्यपालांनी निवेदन जमात्या इस्लामी हिंद यवतमाळ महिलांच्या वतीने दिनांक तेवीस ऑगस्ट रोजी दुपारी अंदाजे बारा वाजता देशात घडत असलेल्या महिला अत्याचारांच्या विरोधात आपला आवाज बुलंद करून निषेध नोंदवण्यात आला महिला विंगद्वारे प्रमुख मेहर रुनिसा खान यांच्या नेतृत्वात जिल्हाधिकारी यवतमाळ यांच्या माध्यमातून महाराष्ट्राचे राज्यपाल यांना यासंदर्भात निवेदन पाठवण्यात आले यात बदलापूर ठाणे येथील दोन लहान मुलींचे लैंगिक शोषण आणि बलात्काराचा प्रयत्न तसेच पश्चिम बंगालमधील कोलकाता येथील आर जी कार मेडिकल कॉलेज मधील प्रकरणाचा निषेध करून सरकार आणि न्यायालयाकडे कडक कारवाईची मागणी यातून जमाते इस्लामी हिंद महिला विंग यवतमाळने केली आहे वेस्ट बंगाल में और में और जो कुछ औरतों के ऊपर हुआ है बच्चियों के ऊपर और डॉक्टर के ऊपर उसकी हम सख्त निंदा करते हैं और चाहते हैं कि इस पर फास्ट ट्रैक में इन पर मुकदमें चलाए जाए और ऐसा कानून बनाया जाए कि कम से कम उनको मौत की सज़ा मिले और ये फैसले जल्द किए जाए इसमें सियासी खेल ना खेला जाए कि आइंदा यानी मुजरिम इस तरह की हरकतें ना करें इसके लिए हाँ कड़ी से कड़ी सज़ा उनको देना बहुत ज़रूरी है और सज़ा ऐसी होना चाहिए कि एक दो लोगों को ही मौत की सज़ा दी जाएंगी तो बरसों फिर ये इस तरह के काम नहीं होंगे तो हम यही चाहते हैं कि जिस तरह उन्होंने जान भी लिए इज्जत भी लिए तो इनकी भी जान जाना चाहिए इन्होंने बचना नहीं चाहिए और जो ये सियासत इसके ऊपर खेली जा रही है इसके ऊपर भी पाबंदी लगाना चाहिए निसा खान जमात इस्लामी की मैं यहाँ की नाजिम और विम्मेदार हूँ जमत इस्लामी हल्के खुवात की तरफ से हमने आज कलेक्टर को मेमोरेंडम दिए है इस चीज़ का जो कलकत्ता में और बालापुर में जो घटनाएं हुई हैं और बदलापुर में औरतों के खिलाफ जो जुल्म हुआ है छोटी बच्चियों और डॉक्टर के साथ जो वाकयात पेश आए हम उसकी कड़ी मजम्मत करते हैं और निंदा करते हैं और ये चाहते हैं कि जल्द से जल्द उसकी पाबंदी लगाई जाए और हुकूमत राज्य सरकार और केंद्र सरकार जो इसमें सियासी खेल खेल रहे हैं उस पर भी पाबंदी लगाई जाए इसके अलावा सजाओं में सख्ती लाई जाए बहुत कड़ी सजाएं फांसी की सज़ा कम से कम दी जाए और फास्ट ट्रैक में अदालती कार्रवाई चलाई जाए मुकाबला न्यूज 24 डिजिटल माध्यमातील एक विश्वसनीय नाव